BTS News Managing Director Mohammed Tawfiq. शैतानिर्जीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज रेलवे ट्रैक कने ROBC के रोड का काम इब्तिदाया के आज स्टार्ट करे हैं और 1-2 महीने पहले हम लोग एक साइड की रोड डाले थे, तो उसके लिए हम लोग को थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। कल मैं नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असद उद्दीन ओवैसी साहब से और सैयद अहमद पाशा क़ादरी साहब से बात कराई। वो ACP के तरफ से हम लोग को थोड़ा प्रॉब्लम हुआ कि डिपार्टमेंट नहीं था, क्योंकि गणेश फेस्टिवल था, बोनाल था, उसके बाद बकरीद की ईद थी, फिर मुहर्रम था। उसके अलावा उन लोगों का डिपार्टमेंट नहीं था, उधर कामों में लगे हुए थे। ACP हमसे वायदा करे थे कि संडे के दिन काम स्टार्ट करो बोले। अल्हम्दुलिल्लाह आज काम स्टार्ट करे हैं हम। 8 से 10 दिन में हम लोग ये काम ख़त्म करेंगे। थोड़ा पब्लिक भी हमारे लिए कोऑपरेट करे, क्योंकि हम लोग ये चाहते कि एक साइड की रोड पड़ के भी 2 महीने 3 महीने के करीब हो गई। ये भी रोड जल्द से जल्द पड़ जाए बल्कि हमको लगा था रात दिन। इंशाल्लाह हम लोग वही काम में लगे हुए थे, जैसा कि ACP हो या SI वो बात करे थे। वो लोग थोड़ा डिले कर दिए थे कि बोनाल है, गणेश है और मुहर्रम है, बकरीद है बोल के थोड़ा काम डिलेट करे थे। अभी काम स्टार्ट हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। 8 से 10 दिन में काम ख़त्म करेंगे। कुछ भी काम रहे तो आप लोग को मेरे फेसबुक पे मेरा नंबर है, मेरे से रब्ता पैदा करिए। कोई भी चीज़ का काम रहे तो आप मेरे को बिल्कुल बोल सकते, क्योंकि मैं चाहे कोई भी पार्टी के हो, चाहे वो MIM के मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, ये नहीं कह रही कि कोई दूसरे पार्टी का काम नहीं करना, बल्कि इंशाअल्लाह ताला हम हर पार्टी का काम करें, ताकि BJP हो या कांग्रेस हो या जैसो फिर TRS हो या जैसो MBD हो, कोई भी हो, हमारे को काम बोले तो हम बराबर काम करके दिए। हाँ, थोड़ा काम लेट हो रहा लेकिन काम पूरा हो रहा है इंशाअल्लाह ताला। आप देखिए सरस्वती नगर का तकरीबन सीवर लाइन और डेनिच लाइन का उसका काम और CC रोड का काम कराए। हम वहाँ का काम जल्द से जल्द तकमील करें, 1 महीने के अंदर पूरा काम ये तकमील करें। लाइन भी डला दिए, CC रोड भी डाला है। हम ये नहीं कि वो हिंदू एरिया है, ऐसा नहीं बोले, वही गलत फहमी हो रही लोगों को, और ये थोड़े लोग जो सो गुमराह कर रहे हैं पब्लिक को कि उन्होंने ऐसा बोलते वैसा बोलते। मैं किसी को कोई बात नहीं बोली। अल्हम्दुलिल्लाह रात के 2 भी बजने दो, मैं मेरे वर्कर्स के साथ बराबर एरिया में रह के काम कराई हूँ। इंशाअल्लाह ताला काम कराऊँगी। मैं से कोई भी जैसे अगर काम रहा तो आप लोग मेरे को इत्तला करिए, मैं बराबर करा के दूँगी। जैसा अभी स्टेशन की रोड डलाए है, CC रोड है, तो तकरीबन काम हम लोग ऐसे बड़े बड़े करे हैं, इंशाअल्लाह करा के देंगे। और नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असद उद्दीन ओवैसी साहब को भी इस बात की इत्तला है कि यहाँ की ROB की रोड स्टार्ट हुई बोल के हम लोग बोले हैं, इंशाअल्लाह जल्द से जल्द कराएंगे। शुक्रिया। समझ आया